आप किसी कारण से अगर दूध वाली चाय ना पीते हो तो ये लेमन टी ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि लेमन टी हमारी बॉडी को डिटॉक्स करती है और सर्दियों में तो ये बहुत ही फायदेमंद होती हैं। इसमें नींबू डालने से विटामिन सी मिलता है, जो कि वायरल फ्लू और फीवर में बहुत ही फायदेमंद है। और अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो दूध वाली चाय की जगह ये लेमन टी ज़रूर ट्राई करें। ये आपको बहुत ही हेल्थ बेनिफिट देगी। हेलो एवरीवन, वेलकम टू यमी टाउन। और यमी टाउन में आज हम बनाएंगे ये लेमन टी। तो लेमन टी बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर पैन रख देंगे और जितने कप चाय बनानी हो उतने कप पानी ले लें। मैं 1 कप भर के पानी ले रही हूँ। और अब इसमें हम 1/4 चम्मच चाय पत्ती डाल देंगे। और चाय पत्ती इसमें ज़्यादा नहीं डालनी है, नहीं तो ये कड़वी हो जाएगी। अब सर्दियाँ हैं तो मैं इसमें 1 इंच अदरक कूटकर डाल दूंगी। अगर आपको अदरक ना पसंद हो तो इसमें अदरक ना यूज़ करें। अब 1 मिनट तक इसे हम बॉईल करेंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं उबालना है। अब मिठास के लिए मैं इसमें 2 चम्मच गुड़ शक्कर डाल रही हूँ। आप इसकी जगह जेगरी पाउडर, शक्कर, हनी कुछ भी अपनी पसंद से यूज कर सकते हैं और मीठा भी अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये गुड़ शक्कर चाय में घुल गई है, तब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब इस चाय को हम 1 से 2 मिनट के लिए ठंडा करेंगे और फिर इसमें हम नींबू डाल देंगे। और फिर इसमें नींबू डालेंगे, क्योंकि अगर गर्म चाय में नींबू डालेंगे तो नींबू में से विटामिन सी नष्ट हो जाएगा। तो चाय को 1 से 2 मिनट तक ठंडा कर दिया है। अब इसमें मैं आधा कटा हुआ नींबू का रस डाल दूंगी। ये देखिए, नींबू डालने से ये चाय का कलर हल्का सा लाइट हो गया है। अब इसे हम छान देंगे। तो ये लीजिए, लेमन टी बनके तैयार है। और इसे बनाना कितना आसान है, बस झटपट से ये बनके तैयार हो जाती हैं और हमारी बॉडी के लिए तो ये बहुत ही फायदेमंद है। अगर आपको नींबू से कोई एलर्जी ना हो तो ये लेमन टी ज़रूर ट्राई करें। ये आपको बहुत ही हेल्थ बेनिफिट देगी। आज का वीडियो यूजफुल लगे तो इसे लाइक, शेयर व कमेंट करें और ऐसी ही टेस्टी हेल्दी रेसिपीज के लिए यमी टाउन को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग यमी टाउन। मिलते हैं जल्दी नई रेसिपी के साथ में।